पूरी दुनिया में जो है जैसे ही बच्चा पैदा होता है उसकी हेयरिंग स्क्रीनिंग होती है जिससे उसको फ़ौरन पता चल जाता है कि बच्चे को सुनने में मसला है या नहीं है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली में पाकिस्तान में अभी कोई ऐसा कोई सिस्टम नहीं है या कोई आप समझ लें कि कोई सेटिंग नहीं है जिसमें जो है वो न्यूबॉर्न हेयरिंग स्क्रीन नेशनल लेवल के ऊपर हो रही हो कि जो भी बच्चा पैदा हो रहा हो हर बच्चे की न्यूबॉर्न हेयरिंग स्क्रीनिंग हो रही हो। तो जैसे ही बच्चा पैदा होता है उसकी न्यूबॉर्न हेयरिंग स्क्रीनिंग के लिए हम ओइस टेस्ट करते हैं, हार्ट एकॉस्टिक एमिशन टेस्ट। उसमें या तो वो पास होता है या रेफ़र होता है। अगर वो पास हो जाता है तो फिर बहुत अच्छी खबर है, अगर वो रेफ़र हो जाता है तो फिर 3 से 1 महीने के अंदर-अंदर उसकी दोबारा से स्क्रीनिंग की जाती है, दोबारा से वो टेस्ट रिपीट किया जाता है। अगर दोबारा से भी उसका जो है ना वो स्क्रीनिंग रेफ़र आती है तो फिर हम डायग्नोस्टिक टेस्ट की तरफ जाते हैं। तो डायग्नोस्टिक टेस्ट में अगर उसका जो है ना फिर मसला कोई आ जाता है, उसकी जो फिर हमें उसकी जो मैनेजमेंट है उसकी तरफ जाना पड़ता है। क्या उसको जो मसला है वो आर्ज़ी है या परमानेंट है? अगर आर्ज़ी है तो फिर उसकी जो मेडिकल में ट्रीटमेंट है या मेडिकल मैनेजमेंट है उसकी तरफ जाते हैं। लेकिन अगर उसको जो मसला है वो सेंसिन्यूरल है, परमानेंट समात में मसला है, तो फिर उसके लिए जो हल है वो हियरिंग एड फिटिंग है या फिर कोक्लियर इम्प्लांट है उसकी तरफ जाना पड़ेगा। समात में जो मसाइल होते हैं उसके लिए कौन-कौन से हम टेस्ट करते हैं, कौन-कौन से टेस्ट परफ़ॉर्म किए जाते हैं, जिनको सुनने में मसला आता है या जिनको कान में कोई इश्यू हो। सबसे पहले जब भी आप हमारे पास कोई पेशेंट आता है जिसको ये कंप्लेंट हो, उसको सुनने में मसला आ रहा है या उसको कोई कान में दर्द है या कुछ इस तरह की कंप्लेंट है, तो सबसे पहले हम उसकी ऑटोस्कोपी करते हैं। ऑटोस्कोपी में हम ये देखते हैं कि क्या उसका जो कान की कैनाल है वो ठीक है, उसमें कोई फंगल इन्फेक्शन तो नहीं, कोई उसके वैक्स तो नहीं, या कान का जो पर्दा है वो ठीक है, पर्दे के पीछे कोई रेशा है तो उसका जो पर्दा है वो डल तो नहीं है, या उस पे कोई रेडिश तो नहीं है कि मतलब पता चल जाए कि कोई इन्फेक्शन है। ऑटोस्कोपी के बाद हम जो नेक्स्ट करते हैं उसमें हम टिम्पैनोमेट्री करते हैं। टिम्पैनोमेट्री जो है कान का जो दरमियाना हिस्सा है उसका स्टेटस के बारे में हमें बताता है। कान के पर्दों में कोई इन्फेक्शन है, रेशा है या पीप है, उससे हमें पता चलता है। कान का जो मिडल ईयर का स्टेटस है उसका हमें आइडिया होता है कि कान के अगर रेशा है तो उसका क्या, फिर हम मेडिकल ट्रीटमेंट की तरफ जाते हैं या क्या करना है। इसके बाद हमारे पास जो अगला मरहला होता है, अगर हमारे पास ये चीज़ें क्लियर होती हैं तो फिर हम प्योर टोन ऑडियोमेट्री होता है, पीटीए जिसे कहते हैं। और जो समझदार बच्चे होते हैं 3 साल से या 3.5 साल से ऊपर होते हैं उनकी प्ले ऑडियोमेट्री होती है, और जो 5 साल या उससे बड़े होते हैं अडल्ट पेशेंट हैं उनका हम प्योर टोन ऑडियोमेट्री करते हैं। और जो 5 साल से कम हैं लेकिन समझदार हैं और वो हमारी जो हिदायत हैं उसको सुन के समझ के वो परफॉर्म कर सकते हैं तो उसको प्योर टोन प्ले ऑडियोमेट्री कहते हैं। तो इसके बाद हम जो है वो टेस्ट करते हैं, उसमें हम मुख्तलिफ़ चीज़ें देखते हैं। उसमें हम इंटेंसिटी और फ्रिक्वेंसी जो है ना उसको चेक करते हैं कि मुख्तलिफ़ जो फ्रिक्वेंसीज़ हैं अक्रॉस स्पीच, और उस पे बच्चे का या बड़े का जो भी पेशेंट है उसका रिस्पॉन्स कितना है। मतलब नॉर्मल इंसान जो है वो अगर -10 से लेके 25 डेसिबल तक सुनता है तो वो पेशेंट जो है वो कितना सुन रहा है, आया वो उसका जो मसला है वो कितना रेंज में है, माइल्ड रेंज में है, मॉडरेट रेंज में है, मॉडरेटली सवेयर है या प्रोफाउंड रेंज में है। तो इसमें हम जो है तकरीबन 250 से लेके 8000 की तमाम फ्रीक्वेंसी को चेक करते हैं ऑन डिफरेंट इंटेंसिटी लेवल्स, जहाँ पे उसका मिनिमम रिस्पांस हमें मिलता है। जो हल्के से हल्की आवाज़ पे वो उसका रिस्पांस होता है उसको जो है ना हम जो है उसके जो है ना थ्रेशोल्ड कंसीडर करते हैं या लेवल कंसीडर करते हैं। वो उसका जो है वो लेवल होते हैं जहाँ तक वो सुन रहा होता है। प्योर टोन ऑडियोमेट्री के बाद कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं, बड़े या छोटे बच्चे भी, जिनकी स्पीच अंडरस्टैंडिंग में मसला आ रहा होता है, जो उनको स्पीच समझ नहीं आ रही होती कि वो जो बात कर रहे हैं वो बोल कुछ और रहे होते हैं, उनको समझ कम आ रही होती है। तो प्योर टोन ऑडियोमेट्री के साथ ही हम उसकी फिर स्पीच ऑडियोमेट्री करते हैं। स्पीच ऑडियोमेट्री में हम ये देखते हैं कि वो उसकी अंडरस्टैंडिंग कितनी है, स्पीच को कितना अंडरस्टैंड करता है। इसके बाद फिर ऐसे पेशेंट जो बिल्कुल या बच्चे हों, 3 साल से कम उम्र हों, या जिनको प्योर टोन ऑडियोमेट्री पे वो सही तरीके जो परफॉर्म ना कर सकते हों,
उनके लिए फिर हम जो टेस्ट करते हैं वो ABR होता है, ऑडिटरी ब्रेन स्टेम रिस्पॉन्स, या बैरा ब्रेन स्टेम इवोक रिस्पॉन्स ऑडियोमेट्री, या फिर ASSR, ऑडिटरी स्टेडी स्टेट रिस्पॉन्स ऑडियोमेट्री। तो ये टेस्ट जो है ना हमें मतलब आप समझ लें कि सब्जेक्ट जो पेशेंट है उसके रिस्पॉन्स करने या ना करने पे हम डिपेंड नहीं करते, बल्कि खुद ब खुद ऑटोमेटिकली इससे रिस्पॉन्स हमें मिल जाते हैं। इसको ऑब्जेक्टिव, इन टेस्टों को ऑब्जेक्टिव टेस्ट कहते हैं। ये हम मुख्तलिफ जो रेंज होती है उस तक चेक कर सकते हैं कि आया माइल्ड है, मॉडरेट है, मॉडरेटली सवेर या परफॉर्ड है। और कोक्लियर इम्प्लांट की सिलेक्शन के लिए भी हम ABR टेस्ट करते हैं। उसमें हम ये देखते हैं कि उसका ब्रेन स्टेम तक नर्व जो है ना वो एक्टिव है या नहीं है। बिलफर्ज अगर किसी कोई बच्चा ऐसा हो जिसके अंदर कोक्लियर डेवलप ना हो, तो उसमें हमें ABR से हमें ये पता चल जाता है कि इसका कोई रिस्पॉन्स अगर आ रहा होता है, हल्का फुल्का आ रहा, कोई भी किसी हाई इंटेंसिटी पे, तो एटलीस्ट हमें ये आइडिया हो जाता है कि उसका जो कोक्लिया है वो मौजूद है, नर्व का जो पाथवे वो एक्टिव है और उसके ब्रेन स्टेम तक साउंड कुछ ना कुछ पहुंच रही है। लेकिन अगर बिल्कुल कोई रिस्पांस ना हो तो हमें एक डाउट पैदा हो सकता है कि क्या इसका कोक्लिया जो है वो मौजूद है या नहीं है, नर्व ठीक काम कर रही है, या ब्रेन स्टेम जो है ना वो एक्टिव है या नहीं है। इसके लिए फिर हम CT स्कैन MRI करते हैं कोक्लियर इम्प्लांट की सिलेक्शन के लिए।